इन दोनों इमेज को देखिए और एनिमल का नाम गेस कीजिए। तो दोस्तों ये है मक्खन यानी बटर और ये है मक्खी यानी फ्लाई। दोनों को मिलाने से बन जाएगा बटरफ्लाई यानी तितली। जिनका आंसर पहले से तितली था, सिर्फ वही लोग वीडियो को लाइक करेंगे। अब इस पिक्चर को भी ध्यान से देखिए और एनिमल का नाम बताइए। चलिए उत्तर देखते हैं। ये है डॉल और ये है पिन। इन दोनों को मिलाने से हो जाएगा डॉल्फिन। जिनका आंसर पहले से डॉल्फिन था, सिर्फ वही लोग सब्सक्राइब का बटन दबाकर अपना वोट करेंगे।